हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग इस आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देखिए समझ कहूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Realme का 13 Pro डिवाइस है? जी गैस अगर आपके पास भी Realme का 13 Pro डिवाइस लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आता है या आता नहीं, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसमें 100% फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना। यहाँ पर पहली बार आए उससे बात पहले ना हम ऐसे इन्फॉर्मेशन आपके लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, कैसे निकालें स्पीकर की धूल मिट्टी। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। स्पीकर के रिगार्डिंग A to Z कोई प्रॉब्लम आ रही है, स्पीकर साउंड कम हो गया है या आ नहीं रहा है, या आपको लगता है फटाफट आ रहा है, तो आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। स्पीकर में पानी धूल मिट्टी भर गया कैसे निकालें। मैं यहाँ आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा। सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए कैसे यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग आओ सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अबाउट फोन का। जैसे किसी भाई का सवाल सकता है हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आई अपडेट करने के बाद तो आपको क्या करना है, ये एक सॉफ्टवेयर तो है। कभी कभी होता क्या रियलमी के डिवाइस में अपडेट के साथ में पकाए थे, जिसकी वजह से काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रेडी करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देंगे। देन आपको ऊपर साइड एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे आपको सिंपली नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो एडजस्टमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप ऑडियो एडजस्टमेंट पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखा देगा ऑडियो बैलेंस का। आपको चेक कर लेना कि लेफ्ट है कि राइट है। अगर ये लेफ्ट या राइट, यहाँ से क्या कर सकते हो, अगर मोबाइल में 2 स्पीकर है तो एक को बंद कर सकते हो, एक स्पीकर है तो उसे परमानेंटली बंद कर सकते हो। ट्राई कर सकते हो आप लेफ्ट राइट करके, हो जाएगा ठीक है। तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में से आवाज़ें आने लगेगी। अब किसी भाई का सवाल है हमारा तो ऑलरेडी बीचों बीच में है फिर भी साउंड कम आ रहा है आ नहीं रहा है, तो आपको बोलना है एक बार लेफ्ट या राइट कर देना। अगर बीचों बीच में है तो उसे दोबारा से बीचों बीच में लगा देना, मतलब एक बार आपके हिला देना। इसे होगा क्या, अपडेट हो जाएगा। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है ठीक है। देन आपको सिंपली आना बैक। जैसे आप बैक आओगे, अब किसी भाई का सवाल था स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई है या हमारा मोबाइल पानी में गिर चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है, तो आपको किसी भी ब्राउजर पर जाना है। जैसे आप ब्राउजर पे जाओगे यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। देन आप जैसे क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही आएगी। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करोगे एंड ऊपर की साइड आपको स्क्रॉल करना है, आपको ये बॉक्स दिखाई देगा, इस पर आपको टैप करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है और हम गूगल पर हैं ठीक है। तो चलिए हम क्लिक करते हैं, देखो ऐड आ रहे हैं ठीक है, क्लिक करते हैं। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी पानी वगैरह कुछ भी भरा हो स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। मुझे पता नहीं जैसे मैंने इस पर क्लिक किया आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, क्योंकि मुझे नहीं आया। अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा, क्योंकि बाई चांस अगर आपको साउंड नहीं आया होगा आप इस पर टैप करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, इस पर टैप करोगे ऑन होता है, इस पर टैप करने से ही ऑफ होता है। देखो मेरे आप ऊपरी साइड देखोगे स्क्रीन पर माइक लगा हुआ है जिसकी वजह से साउंड हो सकता है ना आया हो। तो आप इस सेटिंग को ट्राई करोगे, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% है फिक्स हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना है।